पता नहीं आपके लिए इंडिया क्या है गॉडफादर। मेरे लिए इंडिया मेरा घर है। जब मैं अकेला इस देश की बॉर्डर पर खड़ा होकर इसकी रक्षा करूंगा और सिर्फ मेरे भरोसे पर इस देश की जनता, देश के 125 करोड़ लोग अपने घरों में शांति से सो जाएंगे, बस वो एहसास मेरे लिए काफी होगा कि मैं बॉर्डर पर अकेला जाकर